तो हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज मेरे पास है एक एच एफ डीलक्स बाइक। और इस बाइक में बहुत ही जो है मस्त एकदम से जो है बात में जो है आपको बताने वाला हूँ इस इंजन में जो है क्या प्रॉब्लम हुई है। और ये एच एफ डीलक्स का इंजन है और ये 2014-15 मॉडल है। 15 मॉडल ये गाड़ी है और इस गाड़ी के अंदर चलते चलते हो गई है स्टॉप। और इस तो दोस्तों ये बाइक है एच एफ डीलक्स और आज जो है इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग टॉपिक जो है मैं आपको बताने वाला हूँ इस बाइक के साथ क्या हुआ है। इस बाइक के अंदर जो है इंजन जो है स्टॉप हो गया है बिल्कुल चलते चलते। और गाड़ी में फिर स्टार्ट भी हुई, थोड़ी दूर चली, गाड़ी के अंदर हल्का सा साउंड आ रहा था। तो कस्टमर ने मुझे कॉल किया, तो उसके बाद जो है ये गाड़ी मेरे पास लेके आए हैं। तो देखिए ये गाड़ी चल चुकी है पूरे 1,13,1,300 किलोमीटर। 1 लाख के बाद 1,300 किलोमीटर चल चुकी है और 1,300 किलोमीटर पहले ही इसका सर्विस हुआ था गाड़ी का और आज स्टॉप हो गई। और देखिए इंटरेस्टिंग क्या है, आपने कभी कभी सुना है कि किसी पार्ट्स की लिमिट ख़त्म होना, मतलब पिस्टन क्रैंक आपके बेरिंग से उनकी लिमिट ख़त्म हो जाती है एक टाइम पे आके। आप चाहे बहुत अच्छी सर्विस करवा रहे हो बट एक टाइम पे उनकी लिमिट ख़त्म हो जाती है और फिर वो जो है उनके अंदर जो वियर एंड टीयर जो है वो ज़्यादा होने की वजह से जो वो पार्ट्स जो है काम करना बंद कर देते हैं, या तो स्टॉप हो जाते हैं या फिर जो है नॉइज़ प्रोड्यूस करते हैं, तो आवाज़ निकालते हैं अजीब अजीब सी। तो इसी गाड़ी के साथ ये भी आज इस गाड़ी के साथ कुछ ऐसा ही हुआ है। ये गाड़ी 45,000 किलोमीटर चल नहीं लाने के बाद चल गई थी। 45,000 किलोमीटर पे मैंने इसका हाफ इंजन का जो है मैंने काम किया था। और 2021 के एंड में जो है 2021 में मैंने जो है इसका काम किया इंजन का। और गाड़ी देखिए हाफ इंजन का काम किया था, सिर्फ हाफ इंजन का काम किया था। 3,000 रुपये लिए थे, ना कोई ब्लॉक किट डाला था, पिस्टन 25 नंबर का डाला था मैंने इसमें। आज देखिए ये गाड़ी 1 लाख चल गई है मेरा काम करने के बाद। 55,000 तो वो चल गई, 1,300 किलोमीटर ये चल गई है। तो हाफ इंजन का काम 55,000 चल गया। आज भी गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट है, वाइट स्मोक कुछ नहीं कर रही, बट इसका क्रैंक स्टॉप हो गया है। मतलब क्रैंक का एक लिमिट खत्म होना बोलते हैं ना। ये देखिए इंजन ऑयल भी बढ़िया है इसके अंदर। इंजन ऑयल कैस्ट्रॉल वगैरह यूज़ किया था मैंने लास्ट टाइम 2 बार, इसमें मोथुल भी डाला था, तो मेरे पास कैस्ट्रॉल था नहीं उस टाइम। तो अब जो जाके ये गाड़ी की क्रैंक सीज हो गई है। क्रैंक में जो होती है वो क्रैंक में जो प्ले आ गई है और क्रैंक जो है इसका सीज हो गया है पूरा कंप्लीट। पिस्टन अभी भी ओके है, वाइट स्मोक नहीं कर रही गाड़ी की, क्रैंक स्टॉप हो गई है। जैसा साउंड इस गाड़ी में से आ रहा है वैसे क्रैंक साउंड हो गई है। तो फटाफट से इस इंजन को जो है मैं खोलता हूँ और आज आपको दिखाता हूँ कि मस्त एकदम बढ़िया इंजन निकलेगा एकदम से अंदर से। और कैसे जो है पार्ट्स की लिमिट ख़त्म हो जाती है 1 लाख किलोमीटर चलने के बाद। और दिल्ली की ये गाड़ी 100 किलोमीटर चलती है, इसलिए ऐसा कुछ हुआ है इसके अंदर। तो उस कंडीशन में क्या है, क्रैंक की लिमिट ख़त्म हो जाती है। तो अभी मैं इस इंजन को जो है ओपन करता हूँ, फिर आपको जो है दिखाता हूँ इसके अंदर क्या क्या जो है पार्ट्स ख़राब निकलते हैं। और मेरा 25 नंबर का पिस्टन देखिए मैंने खोला भी नहीं है अभी तक, और मैं आपको दिखाता हूँ मैंने 25 नंबर का इसमें पिस्टन डाला था, टाइमिंग किट डाला था और वोल डाले थे। तो आज इस इंजन को जो है मैं ओपन करते हैं और सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप जो है मैं दिखाता हूँ आपको कि ऐसे इंजन में जो है क्रैंक स्टॉप होने के बाद कैसी प्रॉब्लम आती है। तो फ्रेंड्स इंजन जो है अपना ओपन कर दिया है बिल्कुल पूरा और कंप्लीट। अब जो है बताता हूँ मैं इसमें क्या क्या प्रॉब्लम निकली। पहली बात तो देखिए इंजन के अंदर गंदगी जो है वो बहुत ज़्यादा निकली है। पूरा इंजन जो है ब्लैक हो रखा है। क्लच प्लेट्स वगैरह जो है सब जो है ख़राब है। क्लच प्लेट्स तो एमके की डाल रखी हैं इसके अंदर, क्लच प्लेट जो है सैम्पली डाली हुई थी, तो क्लच प्लेट में इतना प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी डाउन है क्लच प्लेट जो है। अब बात आती है क्रैंक की। तो इसमें चीज़ क्या हुआ था, तो ये देखिए आवाज़ देखिए आप इसके अंदर एक अलग ही आवाज़ जो है आ रही है इसके अंदर। ये देखिए कट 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 करके जो एक साउंड आ रहा है और साइड के बेरिंग जो है वो चले गए हैं कंप्लीट। और ये देखिए असेंबली और पिस्टन देखिए कंडीशन, दोनों साइड से पिस्टन जो है वो डैमेज हो गया है बिल्कुल। और अभी जो हाल फिलहाल में ये 2 से 3 हज़ार किलोमीटर में जो है वाइट स्मोक का प्रॉब्लम कर रही थी हल्का फुल्का, उन्होंने जो है ध्यान नहीं दिया। तो क्रैंक फेल होने की वजह से इसका पिस्टन जो है एग्जॉस्ट साइड में जो है नीचे से दबा। और फिर अभी जो है कुछ ही किलोमीटर पहले जो है इस वाइट स्मोक भी स्टार्ट हुई थी इसके अंदर। इतने दिन जो है 30 से 35 हज़ार किलोमीटर जो है बहुत बढ़िया चली। बाकी ये 5 से 6 हज़ार किलोमीटर जो है उन्होंने ध्यान नहीं दिया और लेट सर्विस करवाई, 4 से 5 हज़ार किलोमीटर पे सर्विस करवाई, तो ऐसा प्रॉब्लम हो गया। तो पिस्टन की कंडीशन भी देख लीजिए, 40 से 45 हज़ार चली हुई कितनी बढ़िया है, मतलब 50 हज़ार ही चल गया लमसम। और गोड्स कंपनी का जो है 25 नंबर का पिस्टन जो है मैंने इसमें बोर करवा के डाला था, कोई सिलेंडर वगैरह नहीं डाला था। और अभी भी मुझे लग रहा है 50 नंबर का डाल दूंगा या फिर ब्लॉक किट चेंज कर दूँगा। तो फ्रेंड्स देखिए हीरो होंडा का जो इंजन है पूरा एच एफ डीलक्स का, वो मैंने जो है कंप्लीट ओपन करने के बाद जो आपको दिखाया था। अब देखिए मैं इसमें कौन से पार्ट जो है चेंज कर दिए हैं मैंने। तो देखिए क्रैंक जो है मैंने पूरा रिपेयर करा दिया, इसके क्रैंक में प्रॉब्लम थी। और क्रैंक में जो है देखिए बेरिंग चेक करवाता हूँ आपको। इसके बेरिंग्स जो है वो ओके हैं, बिल्कुल ब्रांड न्यू बेरिंग्स डलवा दिए हैं मैंने। और इसके अंदर जो है ये कनेक्टिंग रोड जो है सेट जो है वो पूरा कंप्लीट जो है वो चेंज करवा दिया है इसके अंदर।
अभी देखिए K4F है और ये बिल्कुल देखिए जेन्युइन है, मैंने जेन्युइन डलवाया, हीरो का जेन्युइन सेट जो है इसमें डलवाया है। और इसके अंदर जो पुराना सेट जो निकला था वो ये है K4B। और ये देखिए यहाँ से जो है डैमेज हो गया था अंदर से, आप यहाँ अंदर वाली साइड में देखिए, यहाँ से जो है ये जो है डैमेज हो गया था। तो इस तरीके से जो है डैमेज होता है। जो आवाज़ आ रही थी, गाड़ी स्टॉप हो गई थी, जब गर्म थी गाड़ी तब स्टॉप हो गई, ठंडे करने के बाद जो है स्टार्ट हो गई थी, फिर जो है इंजन से जो है नॉइज़ आ रहा था इसके। तो देखिए ये जो सेट है ये जो सेट मैंने जो है चेंज करवा दिया है। अभी इंजन को जो है पूरे को कंप्लीट असेंबल करेंगे और दोनों बेरिंग्स जो है वो चेंज करवा दिए मैंने कंप्लीट। तो अब देखिए इसके अंदर ये सेट निकला है और गियर वगैरह जो है सब क्लीन कर लिए मैंने यहाँ पे, और अभी सेट करूँगा बाकी और भी जो पार्ट हैं इसके। सिलेंडर किट जो है इसमें नहीं डाल रहे हैं, वॉल्स वगैरह जो है वो चेंज करवा दिए इसके अंदर कंप्लीट। तो इस तरीके से जो है प्रॉब्लम आती है इंजन के अंदर। तो अभी फटाफट से जो है इंजन का साउंड सुनाऊंगा, फिर मैं आपको जो है इंजन का पूरा कंप्लीट फिटिंग करने के बाद।